जी अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं सब? ठीक ठाक हैं? उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे। मिठू भाई हाजिर है एक और नई और स्पेशल वीडियो में। यार इसका साउंड का वैसे मज़ा नहीं था जैसे ऑलरेडी AHL3 और KYH का साउंड है, वैसा साउंड नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। जैसे कि मैंने बोला था 2026 मॉडल में चाहे आप क्लासिक लें, चाहे आप स्पेशल एडिशन, गोल्ड एडिशन, कोई भी बाइक लें, इन तीनों में से, ठीक है, इनकी बात कर रहा हूँ, CB की बात नहीं कर रहा, इनका साइलेंसर का जो साउंड है उसमें डिफरेंस आ गया है। अच्छा, कंपनी ने ये डिफरेंस क्यों डाला है मैं आपको बताता हूँ। देखें, कंपनी का एक माइंड होता है, उनका एक माइंड सेट है कि हमारा जो न्यू CG150 आया है वो सेल हो। देखें, अब CG150 को उन्होंने सेल करना है, जाहिर है CG125cc को कम करेंगे, उसमें ऐसी क्वालिटी कम करेंगे ताकि CG150 की सेलिंग में इजाफा हो। तो इसलिए वो CG125cc में थोड़ी बहुत चेंजिंग कर रहे हैं। चेंजिंग इसलिए कर रहे हैं ताकि हमारा CG150 ज़्यादा सेल हो। तो मैं आपको बताता चलो, होंडा वाले हैं ये बहुत इस चीज़ के ऊपर गौर फिक्र कर रहे हैं कि CG150 हमारा किसी भी तरह सेल हो CG125cc की तरह। वो इसलिए 125cc में साउंड वगैरह ये चीज़ें कम कर रहे हैं। पाकिस्तान में अगर CG125cc बाइक सेल होता है, अपने इंजन की पावर और साउंड की वजह से ही सेल होता है। ये दोनों चीज़ों की वजह से अगर आज ये 125cc बाइक सेल हो रहा है, अपने साउंड की वजह से सेल हो रहा है, इंजन की पावर की वजह से सेल हो रहा है। मैं आपको दिखाता चलो, टिकटॉक के ऊपर मुझे काफ़ी दोस्तों ने कमेंट्स किए जी इसमें सलेंसर कौन सा है। यार मैंने बाइक वॉश नहीं करवाया, मैं आपको सलेंसर दिखा देता हूँ। ये देखें, इसके ऊपर ये विंग्स से बने हुए हैं, एटलस होंडा लिखा हुआ है, ठीक है, इसके ऊपर एटलस होंडा लिखा हुआ है। देखें, AHL3 KYH उनका जो सलेंसर का साउंड है कमाल का साउंड है, लेकिन इसमें कंपनी ने चेंजिंग की है। लेकिन चेंजिंग क्यों की है इसका अभी तक मुझे नहीं पता। जहां तक मेरी सोच है, मेरा ख्याल है, उन्होंने चेंजिंग इसलिए की है, इसका साउंड कम किया है। देखें, इसके ऊपर ऑलरेडी बहुत सारे मसले मसाइल हैं पाकिस्तान में। गवर्नमेंट के हिसाब से इसके ऊपर बहुत सारे मसले हैं। गवर्नमेंट चाह रही है इसका साउंड कम हो क्योंकि ये हमारे माहौल को शोरगुल बहुत पैदा करता है, इसका बहुत ज़्यादा शोर होता है, ठीक है। इसलिए होंडा आहिस्ता आहिस्ता इस चीज़ को ख़त्म कर रहा है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता कर रहा है, एकदम ख़त्म करता है तो सब कुछ ही ख़त्म हो जाएगा। वो आहिस्ता आहिस्ता इस चीज़ को ख़त्म कर रहा है, इसलिए उन्होंने CG150 की तरफ ध्यान दिया है। CG150 का जो साउंड है वो आपने देखा होगा, बिल्कुल जैसे YBR के सिंपल से जैसे साउंड है वो साउंड है। लेकिन होंडा 125cc जो आज तक बाइक सेल हो रहा है सिर्फ और सिर्फ अपने साउंड की वजह से सेल हो रहा है। लेकिन कंपनी ने अभी उसमें भी कमी कर दी है, जिस वजह से इन बाइक्स में साउंड बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल ना होने के बराबर है। जिसने भी क्लासिक लिया है, जिसने स्पेशल एडिशन लिया है, जिसने गोल्ड एडिशन लिया है, देखें वो बाइक लेके पछता रहा है। वो उसे ये आता होगा कि भी मेरे पास 25 मॉडल था, उसका साउंड विजल वाला था, लेकिन इसमें विजल वाली कोई बात ही नहीं है। इसका साउंड कोई अपने ही लेवल का है, इसकी कोई अभी तक मुझे भी नहीं समझ आई। मेरा बाइक 2025 के करीब चल चुका है, अभी तक मुझे भी नहीं समझ आई कि इसमें आखिर क्या उन्होंने सलेंसर में चेंजिंग की है जिस वजह से इसका विसल वाला साउंड नहीं आ रहा। तो अभी तक जिन्होंने भी बाइक्स न्यू लिए हैं, क्लासिक लिए हैं, स्पेशल एडिशन लिए हैं, गोल्ड एडिशन लिए हैं, वो स्पेयर जो इसके स्पेयर सलेंसर होता है, एक्स्ट्रा सलेंसर होता है, मतलब बाद में मॉडिफिकेशन होती है, वो ही करवाते हैं ताकि उनके सलेंसर का साउंड अच्छा निकले, विसल वाला निकले, तो बाइक चलाने का भी मज़ा आता है। देखिए होंडा 125cc बाइक में और है क्या, सिर्फ और सिर्फ इंजन की पावर है। आपको इस बाइक में सिर्फ और सिर्फ इंजन की पावर मिलेगी, दूसरा आपको सलेंसर का साउंड। ये दो चीज़ें हैं, इन दो चीज़ों की वजह से ये बाइक सेल हो रहा है। तो अभी तक जितने भी दोस्तों ने बाइक्स ली हैं उनमें ज़्यादातर तो यही मसला आ रहा है। तो मुझे जितने भी कमेंट्स मिले हैं तमाम भाइयों के, वो यही कहते हैं भाई जी हमारे सलेंसर का साउंड नहीं है, आपके बाइक में कौन सा सलेंसर है, जो आपका साउंड कैसा है, ठीक है। अभी तक ये बाइक इतने ज़्यादा सेल नहीं हुई, जैसे ये मतलब 2026 आएगा फिर लोगों को ज़्यादा मसला फेस करना पड़ेगा। अभी तक न्यू बाइक आया है, इसलिए जिन जिन लोगों ने खरीदे हैं उनको मसला आ रहा है। अभी तक ये मसला सबको फेस करना नहीं पड़ा। जैसे ये बाइक बिल्कुल हर बंदे के पास 26 मॉडल होगा, वो हर बंदा ये मसले को फेस करेगा। मैं आपको बताता चलूँ ये प्रॉब्लम बहुत बड़ी है। मैं आपको बताता चलूँ ये इसकी वजह से होंडा वालों को ना बड़ा धचका लगने वाला है, क्योंकि पाकिस्तान में अगर बाइक सेल हुआ है सिर्फ और सिर्फ सलेंसर के साउंड की वजह से, इंजन की पावर की वजह से। और वो होंडा वाले पता नहीं क्या कर रहे हैं, उन्होंने पता नहीं इस सलेंसर में क्या ऐसा कुछ किया है जिसकी वजह से इसका साउंड बिल्कुल ही नहीं है। हमें इसके सलेंसर का साउंड का मज़ा बिल्कुल भी नहीं है। मैंने 25 मॉडल गोल्ड एडिशन चलाया अपने दोस्त का, मैंने कहा यार मुझे अपना बाइक दिखाओ, उसका सलेंसर का साउंड कैसा है। हो सकता है मैं आगे बैठा हूँ इसलिए मुझे फील नहीं हो रहा, लेकिन उसका साउंड बिल्कुल विसल वाला है और बड़ा ज़बरदस्त है। और उसमें जो सलेंसर लगा हुआ है AHL3 लगा हुआ है, और वो बेसिकली मुझे बहुत अच्छा लगता है ब्लैक में, ठीक है। तो अभी इसी वजह से हमने ये मसले को फेस किया है, इसलिए मैंने कहा जी मैं एक एक्स्ट्रा जो सलेंसर है वो मंगवाऊँ, अपनी ऑडियंस को बताऊँ कि इस अगर आप क्लासिक लेते हैं, स्पेशल एडिशन लेते हैं या गोल्ड एडिशन लेते हैं तो आप कौन सा सलेंसर लगाएंगे। क्योंकि देखें ना, जितने भी दोस्तों ने बाइक लेने हैं उन्होंने बाइक तो ले लेने हैं, लेकिन उनको साउंड वो नहीं मिलेगा जैसे AHL3 KYH का था।
था, सेंकाई वगैरह, वो टोटल आफ्टर मार्केट हो जाते हैं। देखें, दूसरी बात मैं बताता चलूँ, जो मैं अभी ये सलेंसर इसमें इंस्टॉल करने लगा हूँ, ये आफ्टर मार्केट है, कंपनी वाला नहीं है, होंडा वाला नहीं है। देखें, क्योंकि अभी जो मैं आपको सलेंसर दिखाने जा रहा हूँ वो ना तो कोई कंपनी का है, ना ही मतलब जैसे होंडा वाले हैं उनका कोई भी कंपनी का नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आफ्टर मार्केट है। अभी पाकिस्तान में जितने भी मैकेनिक हैं, जितने भी मतलब डीलर हैं, वो अपने नेम का ही सलेंसर तैयार करवाई जा रहे हैं जी। ये कंपनी है, ये जेनियन है, ये KYH है, ये सेंकाई है, ये SC है, स्टील क्राफ्ट है। मतलब हर बंदे ने ना, मतलब अभी पाकिस्तान में सीन हो ही ऐसा गया है, हर बंदा अपने ही नेम का, अपने ही मतलब एक मखसूस नेम है उसके नेम का मतलब ये सलेंसर रेडी करवा रहे हैं, जैसे विस्लर हो गया। इसलिए मैं आपको बताता चलूँ, ये जो होते हैं ये टोटल आफ्टर मार्केट होते हैं। मैं आपको बताऊँगा, अभी तक मैंने बाइक में इंस्टॉल नहीं किया, मैंने सोचा आप दोस्तों को पहले दिखा दूँ, अनबॉक्सिंग कर दूँ। इसे मैंने अनबॉक्स किया है, बड़ी अच्छी पैकिंग थी, ठीक है। कहाँ से मैंने मंगवाया वो भी आपको बताऊंगा। सलेंसर अभी लगाया नहीं है, पहले मैं आपको इसका साउंड सुनवाऊंगा, फिर ये लगा के आज ही इसका भी साउंड सुनवाऊंगा कि उसमें और इसमें क्या डिफरेंस आता है। ये आपने मुझे कमेंट सेक्शन में बताया जेन्युइन का और जो सलेंसर मैं अभी लगाने वाला हूँ उसका साउंड कैसा है। तो अभी मैं आपको बताता हूँ जो मैंने सलेंसर मंगवाया वो कौन सा है, अभी आपको दिखाता हूँ जी। पाकिस्तान में काफ़ी दोस्त ये ले चुके हैं और ले रहे हैं, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ जी, मैंने मंगवाया है, ये चेक करें कौन सा है। ये सलेंसर मैंने मंगवाया है ऑनलाइन, आपको ये भी बताता हूँ मैंने कहाँ से मंगवाया है, ठीक है। तो अभी इसे लगाएंगे तो फिर टेस्ट करेंगे, अभी तक मैंने लगाया नहीं है, मैं आपको वैसे ऑनेस्ट रिव्यू आपको देता चलूँ। ये सलेंसर देख रहे हैं ना आप, आपको लग रहा होगा कि ये मैट ब्लैक है, लेकिन मुझे लग रहा है ये सिर्फ और सिर्फ ब्लैक पेंट है। ये जो सलेंसर है ना वैसे मैट ब्लैक नहीं है, जैसे मुझे ये मैट ब्लैक न्यू बाइक में जो ओरिजिनल सलेंसर लग के आता है वैसे ये मैट ब्लैक नहीं है। मैं आपको ऊपर से भी दिखा देता हूँ, ये देखें, आपको शायद नज़र आ रहा हो, ये बिल्कुल मैट ब्लैक नहीं है, जैसे ब्लैक पेंट होना ये वो वाली चीज़ है। अब ये क्यों है आफ्टर मार्केट? आफ्टर मार्केट होने की यही निशानी है, जो चीज़ आफ्टर मार्केट होगी वो यही मसला होगा, आपको ये ब्लैक पेंट में मिलेगा, मैट ब्लैक में नहीं मिलेगा। मैं आपको बताता चलूँ, काफ़ी लोग इस भूल में ले लेते हैं जी मैट ब्लैक नहीं है, ये मैट ब्लैक नहीं है, सिर्फ और सिर्फ ब्लैक पेंट है। क्योंकि ये ब्लैक जो पेंट होता है उसकी कोटिंग और होती है, जो मैट ब्लैक की होती है वो कोटिंग और होती है। मैट ब्लैक हो या ब्लैक हो, वो कुछ अरसे के बाद वो उसका कलर ऐसे हो जाता है। ये देख लें जी, जैसे ये बाइक का कलर हो गया, ठीक है। अभी ये हमें नहीं लग रहा जैसे कि मैट ब्लैक है, मतलब वो जो मैट ब्लैक होता है वो ख़त्म हो जाता है गर्म होने के बाद। हमारी जितनी भी रेसेस हुई हैं इस बाइक के ऊपर हुई हैं, जिस वजह से इसका सलेंसर का जो कलर है बड़ी जल्दी चेंज हो गया है। तो अभी काफ़ी दोस्त जी हमें कमेंट्स करेंगे कि मिठू भाई आपने ये सलेंसर मंगवाया कहाँ से। मैं आपको बताता चलूँ, ये जो मैंने सलेंसर विस्लर का मंगवाया है, तो ये विस्लर आप सलेंसर देख लें, ये मैंने मंगवाया है जी अटक होंडा सेंटर से। अब्दुल्ला भाई हैं, मैं भी शायद उनका नेम, मुझे नेम याद नहीं है, लेकिन अटक होंडा सेंटर है और टिकटॉक का उनका अकाउंट है जी, होंडा किंग से नेम से न्यू उनके अकाउंट्स बने हुए हैं। मैंने वहाँ से ऑर्डर किया है, क्योंकि मैं जितने भी रिव्यूज़ देख चुका हूँ, हमने सेंकाई भी मंगवाया है, स्टील क्राफ्ट का भी सलेंसर मंगवाया, लेकिन ये विस्लर का नहीं मंगवाया था। मेरी बेसिकली सोच है कि मैं अपने बाइक को बिल्कुल स्टॉक रखूँ, मतलब बाइक में कोई ऐसी चेंजिंग ना करूँ, इसलिए मैं बाइक को बिल्कुल स्टॉक रखने वाला हूँ। ब्लैक सलेंसर पहले लगाओ, उसके बाद जो मैं लगाऊंगा बिल्कुल ब्लैक ही लगाऊंगा। बाइक बिल्कुल ओरिजिनलिटी बाइक शो होगा, सबको यही लगेगा कि ओरिजिनल है। लेकिन मेरा भी मसला क्लियर हो जाएगा, मुझे साउंड चाहिए, साउंड भी मिल जाएगा। मतलब अजाफी कोई चीज़ नहीं लगा रहा जिस वजह से मतलब बाइक की मॉडिफिकेशन शो हो, लोगों को ये पता चले कि इसने मॉडिफिकेशन की हुई है। तो अभी हम जाएंगे जल्दी से ये सलेंसर इसके ऊपर फिट करते हैं। सबसे पहले आपको इसका साउंड मैं सुनवा देता हूँ, साउंड इसका कैसा है, आप इसका साउंड सुन लें, फिर मुझे बताइएगा। फिर हम विस्लर का सलेंसर है, फिर हम इसके ऊपर इंस्टॉल करेंगे, फिर आपको ये भी साउंड सुनवाएंगे। फिर आपने मुझे लाजमी कमेंट्स करना है, बताना है जी इसका साउंड आपको कैसा लगा है। अभी तक मैंने जितने भी सलेंसर हमने सब टेस्ट कर लिए, सिर्फ विस्लर रह गया था, ये बिल्कुल न्यू आया। तो अभी हम ये टेस्ट करते हैं, टेस्ट करने के बाद बताते हैं आप। तो अभी आपको इसका जो सलेंसर का साउंड है ये ओरिजिनल लगा हुआ है जी, एटलस होंडा वाला जो विंग्स बने हुए हैं। मैं आपको फिर दिखा देता हूँ, ये इसमें जेन्युइन लगा हुआ है। तो ये देखें जी, विंग्स बने हुए हैं। तो इसका साउंड कैसे है, तो ये इसका ओरिजिनल सलेंसर है।
अभी वीडियो में आपको सिलेंसर कैसा सुनाई दे रहा है इस बात का मुझे इल्म नहीं है। तो बेसिकली इसमें विस्लर वाला साउंड नहीं है, जैसे 25 मॉडल में, 23 मॉडल में, 24 मॉडल में आपको साउंड मिलता था विस्लर वाला, वो साउंड नहीं है। तो अभी इसके ऊपर हम जो विस्लर सिलेंसर हमने मंगवाया है वो अभी इसके ऊपर इंस्टॉल करते हैं, फिर उसकी परफॉर्मेंस चेक करवाते हैं दोस्तों को क्या वो सिलेंसर लेने का फ़ायदा है या नहीं है। तो अभी हम जल्दी से जाते हैं। तो जी फ्रेंड्स, अभी हमने अपने बाइक में जो सिलेंसर है विस्लर का वो हमने इंस्टॉल कर लिया। अभी इसकी परफॉर्मेंस आपको चेक करवाएंगे, जो इसमें जेन्युइन लगा हुआ था पहले उसके बारे में आपको डिटेल दे दें। अच्छा, मैं आपको बताता चलूँ, ये आज मैं वीडियो दूसरे दिन बना रहा हूँ। सिलेंसर इंस्टॉल करते हुए रात हो गई थी, जिस वजह से रात को वीडियो शूट नहीं कर सके। तो अभी हम सुबह सुबह आए हैं, तो अभी इसकी परफॉर्मेंस चेक करते हैं, आपको चेक करवाते हैं इसका साउंड कैसा है। अभी मैं आपको जेन्युइन की बात बताता चलूँ, वो बात रह जाएगी। अच्छा, जो इसका जेन्युइन सिलेंसर है कि एटलस होंडा का जो विंग्स बने हुए हैं, जो 2026 मॉडल में आ रहा है, उसका साउंड आपको बेसी साउंड मिलेगा। मतलब उसमें बेस ज़्यादा है, ठीक है। छनकार वनकार जैसे विस्लर होता है वो कम है, लेकिन बेस ज़्यादा है, बेस बहुत ज़बरदस्त है। ये सिलेंसर लगा के मैंने रात सारी ट्राई की है। इसका जो विस्लर का साउंड है ना, विसल का, वो बहुत ज़्यादा है। अच्छा, आप खुले एरिया में जाएंगे आपको विसल का साउंड महसूस होगा। अगर आप एक तंग गली मोहल्ले में जाते हैं वहाँ तो यार खीर ही है ना, फिर तो इसका विसल का साउंड सबको, इससे पहले जितने भी सिलेंसर आए हैं स्टील क्राफ्ट या AHL 3 क्रोम में आए हैं, उन सबको ये विस्लर क्रॉस कर गया। मैंने ये चीज़ वैसे फिजिकली चेक की है, मैंने सारे सिलेंसर टेस्ट कर लिए थे, लेकिन इसकी परफॉर्मेंस उन सब से ज़्यादा है। लेकिन इसमें सिर्फ और सिर्फ आपको विसल मिलेगी, वैसे बेस नहीं मिलेगी जैसे ओरिजिनल सिलेंसर में होती है। आप कहीं भी जाते हैं बेस होती है, आप अगर घर बैठे हैं बाहर बाइक आता है आपको बेस फील होती है ना सिलेंसर की, वो इसमें नहीं होगी। इसमें सिर्फ और सिर्फ विसल का साउंड होगा। तो अभी आपको बाइक स्टार्ट करके आपको इसका विसल का साउंड सुनवाते हैं कि इसकी परफॉर्मेंस कैसे है। एटलस होंडा का सिलेंसर आपको टेस्ट करवाया था, उसी एंगल के ऊपर आज ये वीडियो फिर शूट करूंगा। इसका आपने विसल सुन के आपने मुझे बताना है कि इसकी परफॉर्मेंस कैसे लगी आप। अभी मजे की बात है, अभी बाइक भी ठंडा है। अच्छा, कल भी बाइक ठंडा था, उसकी रीज़न है मैं सुबह शॉप के ऊपर आता हूँ, शाम को आके मैंने वीडियो बनाई थी, ठीक है। मतलब सुबह से शाम तक बाइक खड़ा था। अभी फिर ये रात का खड़ा हुआ, सुबह मैंने स्टार्ट करके सफ़र करके यहाँ आया हूँ, तकरीबन 1.5 किलोमीटर होगा। अभी आपको इसका साउंड चेक करवाता हूँ। तो ये बाइक बिल्कुल, मैंने इसके ऊपर सिलेंसर इंस्टॉल किया, मुझे तो इसकी परफॉर्मेंस बहुत ज़बरदस्त लग रही है। तो अभी आज चेक करते हैं कि ये विस्लर का सिलेंसर आपको कैसा लगता है। आपने मुझे ये बताना है कि इसका आपको साउंड कैसे लगा, बेहतर ये आपने बात बतानी है। अच्छा, दूसरी बात ये देखिए, मैं किसी चीज़ की ना प्रमोशन नहीं कर रहा, ना ही प्रमोशन की है मैंने, ठीक है। यहाँ से आप देखेंगे इसकी वेल्डिंग मुझे अच्छी नहीं लगी। ओरिजिनल की वेल्डिंग बहुत ज़बरदस्त है, ये ना ऐसे लोकल सी जैसे वेल्डिंग हुई है, मतलब एक लोकल वेल्डिंग होती है। तो सिर्फ साउंड चाहिए, साउंड इसमें बड़ा ज़बरदस्त है। तो अभी स्टार्ट करके आपको चेक करवाते हैं जी। तो ये इसका जो आइडल पोजीशन के ऊपर है, इसका ये साउंड है, ये सुने। तो अभी आपको इसका साउंड है। अभी मैं क्या करता हूँ, मैं बाइक ड्राइव करके ना इस तरफ जाता हूँ, आप इसका साउंड पीछे से सुनिएगा। उसकी रीज़न मैं आपको बताता हूँ। जितने भी ये सिलेंसर बेचने वाले हैं, आपने देखा होगा वो अक्सर गियर लगा के इसका साउंड चेक करवाते हैं। वो गियर लगा के साउंड चेक करवाने की एक रीज़न होती है, इंजन थोड़े से लोड में होता है और इंजन का प्रेशर ज़्यादा होता है। जब प्रेशर ज़्यादा होता है साउंड ज़्यादा बनता है। तो स्लो के ऊपर आपने देख लिया इसका साउंड। तो अभी मैं आपको चेक करवाता हूँ, इसकी तरफ मैं बाइक लेके जाऊँगा, लड़का पीछे से वीडियो बनाएगा, फिर आपको एक्यूरेट पता चलेगा। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो अच्छी लगी मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।